ये गृह मंत्रालय और पुलिस मुख्यालय के निर्देशानुसार कल दिनांक 7 मई को सिविल डिफेंस मॉक ड्रिल की व्यवस्था कराने के लिए निर्देशित किया गया है। इसी क्रम में जनपद महाराजगंज में आज विभिन्न विभागों के साथ समन्वय बैठक हुई, जिसमें सभी को इस मॉक ड्रिल के संबंध में क्या कार्रवाई की जानी है उसके संबंध में आपस में चर्चा हुई और सभी को निर्देशित किया गया कि कल साय 7 तारीख को 6:30 बजे से 7:30 बजे के बीच ये ड्रिल आयोजित होगी और इसमें सभी विभागों के लोग, न केवल पुलिस विभाग बल्कि अन्य विभागों के लोग की भी सहभागिता रहेगी। इसमें हम लोगों ने 6:40 पर सायरन बजाने के लिए भी अलग अलग विभागों के माध्यम से व्यवस्था की है। इसके अलावा 6:50 पे इवनिंग में ब्लैकआउट की व्यवस्था होगी। ये ब्लैकआउट की व्यवस्था लगभग 5 से 10 मिनट की रहेगी और इसी क्रम में हम 2 स्थानों को हम लोगों ने चिन्हित किया। एक पुलिस लाइन का जो हाई राइज बिल्डिंग है और इसके अलावा दूसरा जो केएमसी मेडिकल कॉलेज पकरी का जो स्थान है, वहां पे हम ये दोनों स्थानों पे मॉक ड्रिल कराएंगे और वहां पे कैसे आपातकालीन परिस्थिति में ये ड्रिल आयोजित की जाएगी, कैसे हम पब्लिक को अधिक से अधिक इसमें ब्रीफ कर पाएंगे, इन सब के संबंध में आज मीटिंग भी आयोजित की गई और इसके संबंध में व्यापक दिशा निर्देश भी दिए गए।